एक दिन जंगल में एक छोटा बादल आया और उसे बहुत जोर की छींक आ गई। जब भी बादल छींकता सारे जानवर भीग जाते। सब बोले, अरे बादल भैया क्या हुआ? गोलू ने ध्यान से देखा, बादल की नाक में एक छोटा पत्ता फंसा हुआ था। गोलू ने प्यार से कहा, डरो मत बादल भैया, और धीरे से पत्ता निकाल दिया। बादल खुश हो गया और बोला, थैंक यू, सीख मिली, मदद करने से खुशियां बरसती हैं।